नमस्कार दोस्तों, मैं अमित जुनेजा। मैंने रमायना डाइट क्लिनिक से डाइट प्लान लिया था। उस डाइट प्लान लेने से एक तो मेरे को सांस की प्रॉब्लम थी, वह मेरी सांस की प्रॉब्लम भी उससे दूर हो गई और मेरा 10 से 12 किलो वज़न भी कम हो गया है। इसलिए मैं रमायना डाइट क्लिनिक फाजिल्का विजय कॉलोनी वालों का धन्यवाद करता हूँ कि जिन्होंने मुझे बहुत अच्छा प्लान देकर और मेरे वेट को रिड्यूस करने में मेरी मदद की। धन्यवाद।